वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैर वाफियत के साथ होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो मैंने अपने तकरीबन बहुत सारे पेशेंट्स को दिया था, ये गार्लिक एंड हनी का नुस्खा, जिसको यूज करने के बाद उन लोगों की हेल्थ पे बहुत अच्छे रिजल्ट आए थे। तो चलते हैं वीडियो के बेनिफिट्स की तरफ। तो आपको इसका सबसे पहला बेनिफिट होगा कि ये एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल है। ये करेगा आपकी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। आपको अगर सर्दी, खांसी, बुखार, गले में दर्द रहता है तो आप इसको ज़रूर यूज़ करें। आपको बहुत अच्छे बेनिफिट्स होंगे। जो आपकी आर्टरीज होती है, यानी आर्टरीज होती है, उसमें अगर कोई भी किस्म का ब्लॉकेज है, उसमें चर्बी बन चुकी है, तो वो आपकी चर्बी को रिड्यूस करना स्टार्ट कर देगा। अगर आपको इलनेस है, आपको बहुत आलस और सुस्ती आता है, तो आप इसको यूज़ करें, आपके हेल्थ पे अमेजिंग बेनिफिट्स देगा। अगर आपको फ्यूचर में अगर आपको कोई ब्रेन डिजीज नहीं चाहिए तो आप इसको यूज़ करें, आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट देगा। आपको ब्रेन डिजीज से आपको प्रोटेक्ट करेगा। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो इससे बेहतर कुछ भी नहीं है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको नींद नहीं आती है, आप 2-2, 3-3 बजे तक अगर फोन पे रहते हैं, तो आपको अच्छे से नींद आने के लिए आपको इसका यूज़ ज़रूर करना चाहिए। नेक्स्ट, ये आपके लीवर को करेगा डिटॉक्सिफाई, क्लीन कर देगा आपके लीवर को, आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम कर देगा। नेक्स्ट, आपके बॉडी से टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करेगा। आपका जितना भी एक्स्ट्रा फैट है आपके बॉडी के अंदर, या आपके एक्स्ट्रा फैट को भी कम करने के लिए हेल्प करेगा। तो ये तो हुए इसके हेल्थ बेनिफिट। अगर आप लोगों को सच में गाइस, अगर आपको होता है सर्दी जुकाम, जैसे कि अब बारिश का मौसम है, तो आप बारिश के मौसम में आपको सर्दी, खांसी, बुखार, गले में दर्द, ये सारे बीमारियां होती रहती है, तो आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं हनी एंड गार्लिक का, जिसको यूज़ करने के बाद आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सर्दी, जुकाम, गले में दर्द, बॉडी एक्स के लिए इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ा व जल। तो चलते हैं हम आप इसको बनाने की तरफ। तो देखिए हम इसको बनाना किस तरीके से है। तो गाइस, हमारे एक बर्तन में है हनी और एक तरफ है हमारा गार्लिक। ये गार्लिक की 20 कलियां है, जिसको मैंने कट कर लिया है इन छोटे छोटे पीसेस में। और ये हमारा हनी, आधा कप हनी लिया है हमने। तो हम क्या करेंगे, बहुत ही सिंपल है इसको बनाना। हम जो है हमारा जो भी गार्लिक है वो पूरा हनी में डाल देंगे। तो मैंने लिया यहाँ गार्लिक, इसे मैं डाल रही हूँ हनी के अंदर। तो हमने इस तरीके से पूरे गार्लिक को डाल देना है। अब जो है हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हो चुका है मिक्स। देखा ना आपने कितना झटपट बन चुका है। आपका इम्यून बूस्टिंग, लीवर के लिए, ब्रेन के लिए, आपको अच्छी नींद आने के लिए, सर्दी ज़ुकाम सबसे बचाने के लिए आपको ये बहुत बेनिफिट करेगा। सिर्फ़ और सिर्फ आपको लेना है इसका 1 चमचा। जो भी चमचे से आप शक्कर वगैरह लेते हैं, सिर्फ इसका 1 चमचा लीजिए आप। सुबह में नहार पेट 1 चमचा लीजिए। सिर्फ और सिर्फ इसका 1 चमचे से आपको बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिलने में आएंगे। इंशाल्लाह आप लोग इसको यूज़ कीजिए, इस रेमेडी को ट्राई करें और इसको यूज़ करें और आपकी हेल्थ को अच्छा करें। आपकी हेल्थ अच्छी रहेंगी तो आप अच्छे रहेंगे। मेरी ऐसे रेमेडीज़ अगर आपको पसंद आते हैं और अगर आपको बेनिफिट होता है तो आप ज़रूर कमेंट में बताइए। और मेरी अच्छी अच्छी रेमेडीज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जब तक के लिए गुड बाय गाइस।